हाय, वेलकम टू अक्सूज़ किचन। आज हम माइक्रोवेव में चिकन बनाएंगे सिर्फ 10 मिनट में। इसके लिए हमें ये इंग्रेडिएंट्स चाहिए। हम पहले 4 प्याज का पेस्ट बनाएंगे, फिर 2 टमाटर, अदरक, मिर्ची का पेस्ट बनाएंगे। मैंने तेज पत्ते के 2 टुकड़े किए हैं, एक दालचीनी, एक बड़ी इलायची, हल्दी, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, नमक, पुदीना, धनिया, अनियन पेस्ट और टोमेटो पेस्ट, 2 से 3 चम्मच घी। ये सब इंग्रेडिएंट्स हम चिकन में डाल देंगे, पूरा मिक्स कर देंगे। अब हम इसे बगैर ढके 10 मिनट के लिए माइक्रोवेव में डालेंगे। इसे 10 मिनट के बाद माइक्रोवेव से निकालकर मिक्स कर दोबारा इसे माइक्रोवेव में डालें 10 मिनट के लिए, कुछ इस तरह। और स्पाइसी चिकन ग्रेवी तैयार है। आप एंजॉय करिए अपने फैमिली के साथ। थैंक यू।